नमस्कार। मैं भारत संवाद के लिए अपनी कुछ कविताएं सुना रहा हूं। पहली कविता का शीर्षक है आओ संक्रमण। मैंने तुम्हें आंखों में बसाया, दिल में कोई और था ही नहीं। मैंने तुम्हें आंखों में बसाया, दिल में कोई और था ही नहीं। रोए रोए मैं तुम्हारा ही अंतःवास, तुम कहाँ हो अब इस दर्द की खिज़ा में। तुम कहाँ हो अब इस दर्द की खिज़ा में, जबकि संक्रमण बेकाबू हुआ जाए है। करुणा और प्रेम, करुणा और प्रेम आओ संक्रमित करो पूरे आवेग से। तुम्हारे बिन बुझते जा रहे हैं सांसों के दिए, तुम्हारे बिन बुझते जा रहे हैं सांसों के दिए। इस कविता का शीर्षक है रोबोट। इस कदर जिंदगी से उदास ना होता, इस कदर जिंदगी से उदास ना होता। न चुपके चुपके रोता तन्हाई में, दुख सुख से बेखबर होता। न कविता लिखता, न आलोचना सुनता, न दिल लगाता, न सहगल को सुनता, न मेहदी हसन को, न कन्हैया को, न रामचंद्र गुहा को। अगर मैं रोबोट होता तो प्रेम ना करता, अगर मैं रोबोट होता तो प्रेम ना करता। प्रेम किया कि मनुष्य हूं, प्रेम किया कि मनुष्य हूं, मनुष्य हूं इसलिए रोता हूं। तीसरी कविता का शीर्षक है वे हमारी तरह जीवन का रोना नहीं रोते। वे अपार दुखों और संकटों के बीच एक ऐसे सफर पर हैं जो खत्म नहीं होता। वे अपार दुखों और संकटों के बीच एक ऐसे सफर पर है जो खत्म नहीं होता। दिल्ली में सीरिया का एक युवक मिला, उसके वीरान चेहरे पर जीवन की मरियल उजास थी। इराक से आई एक स्त्री अपने बचे खुचे अखरोट सरोजनी नगर में बेच रही थी। हींग की कुछ आखिरी डिब्बियों में उसके बच्चों की सांसें थीं। हींग की आखिरी कुछ डिब्बियों में उसके बच्चों की सांसें थीं। लड़ता हुआ व्यक्ति कभी नाउम्मीद नहीं होता, यह मुझे सीरिया और इराक के इन लोगों ने बताया। वे अब भी अपने सपनों में वतन के आज़ाद होने से कम कुछ और नहीं देख पाते। वे अब भी अपने सपनों में वतन के आज़ाद होने से कम कुछ और नहीं देख पाते। मैं नहीं जानता वे किस पुल के नीचे बसेरा करते हैं। वे संभावनाओं के अंधेरे में अब भी सूरज के खिलने को देखते हैं। उनके माथे भीगे रहते हैं दिल्ली की गर्मी में, उनके माथे भीगे रहते हैं दिल्ली की गर्मी में। वे किसी के सामने पसारते नहीं अपने हाथ। वे हमारी तरह जीवन का रोना नहीं रोते, वे हमारी तरह जीवन का रोना नहीं रोते। इसका शीर्षक है निगरानी में। हम महान लोकतंत्र की निगरानी में हैं, हम महान लोकतंत्र की निगरानी में हैं। हमें छूट है राजपथ पर घूमने की। हम प्रेम कर सकते हैं इंडिया गेट पर, हम फोटो खींचकर अपलोड कर सकते हैं। फेसबुक पर कविता लिखने से कोई नहीं रोक सकता हमें। लोग गलत कहते हैं कि पुलिस बर्बर है, लोग गलत कहते हैं कि पुलिस बर्बर है। सपनों में घूमता डर सिर्फ एक वहम है। कहीं कोई प्रतिबंध नहीं है निगरानी के सिवा, कहीं कोई प्रतिबंध नहीं है निगरानी के सिवा। आंतरिक विद्रोह को कुचलना राष्ट्रहित में जरूरी है। हमें हमारी सेनाओं पर गर्व है कि उनकी निगरानी में ये देश सुरक्षित है। हमें
जनहित याचिकाओं को दायर करने की छूट है। कोई कपट, कोई छल छद्म पनप नहीं सकता। अब हम महान उदात्त समय में नज़रबंद तक नहीं, इतने बड़े देश में घटे न कोई अप्रिय घटना, कोई भयानक वारदात, इसी और सिर्फ इसी कारण निगरानी है। वे मानते हैं कि ना हम उग्रवादी हैं, ना चरमपंथी हैं और ना ही आतंकवादी, हम सिर्फ सच्चे भारतवासी हैं। और ये कोई बेजा बात तो नहीं है कि हम निगरानी में हैं, और ये कोई बेजा बात तो नहीं कि हम निगरानी में हैं। इसका शीर्षक है निजाम। इस नए जमाने में एक नया निजाम है। इस नए जमाने में एक नया निजाम है। देश तो मेरा है, मैं खुद ब खुद डरने लगा। देश तो मेरा है, मैं खुद ब खुद डरने लगा। इसका शीर्षक है गमगुसारियां। आग ही आग है, धुआं भी कम नहीं और आंखों में जाले। जल रहा है शहर और कोतवाल खुद नजरबंद। अब भी बचे हैं लोग, अब भी गमगुसारियां हैं। भारत माता। स्कूल के दिनों में हमारी पोशाक थी खाकी पैंट और सफेद कमीज, लेकिन खाकी की याद सबसे अधिक कि यही पोशाक आतंक थी और लाठियां सिर्फ खाकी रंग की दिखती थीं। हम पैंट से नहीं लाठियों से डरते थे। हम पैंट से नहीं लाठियों से डरते थे और इस तरह खाकी से हम घृणा करने लगे। कमीज लंबी होती थी और हम गुस्से में कभी कभार उतार के फेंक देते थे अपनी पैंट। कमीज लंबी होती थी और हम गुस्से में कभी कभार उतार के फेंक देते थे अपनी पैंट। हमारा नंगा होना तब भी ढका रहता था। स्कूल में कोई लाठी नहीं थी, सिर्फ एक छड़ी थी मास्टर जी के पास, जिसके डर से हम फिर पैंट पहन लेते थे। बाज दफा उनकी छड़ी लाठी की तरह स्वप्न में घूमती रहती थी। कभी कभी उनकी धोती बदल जाती थी पैंट में और हम पसीने पसीने सपनों में चीख उठते थे। माँ जानती थी हमारे भय का राज। माँ जानती थी हमारे भय का राज। वह जानबूझकर हमारे पैंट पर स्याही ढुलकाकर उसे डुबो देती थी पानी में और खाकी के रंग को कुछ धुंधला कर देती थी। इस तरह बचपन में खाकी का भूत भागता रहा मन से और हमारी पहचान खाकी से दूर बनी रही। हमने अपनी माँ में भारत माता को प्रणाम किया। कैसे जीऊं? इस सदी में मनुष्य के सामने इससे ज्यादा भारी कुछ नहीं। इस सदी में मनुष्य के सामने इससे ज्यादा भारी कुछ है कि दे ना सकूं कांधा अपने ही खून को और पहुंच ना सकूं आन गांव जहां उन्होंने बिन पहचान अंतिम सांसें ली। कहां होंगी उनकी अंतिम पुकारें, उनकी अस्थियां? कहां होगी उनकी अंतिम पुकारें, उनकी अस्थियां? बुद्ध अब तू ही बता, इस दुख को कैसे भूलूं, कहां रख दूं? इसका शीर्षक है मैं एक स्त्री होना चाहता हूं। मैंने देखा है धरती को, पेड़ को, फूलों को ऋतुमती होते। मैंने नहीं देखा अपने भीतर वो कुछ जो होता है
स्त्री होने पर। जन्म को जानती है वही जो होती है स्त्री। मैं नहीं जानता अपने भीतर स्त्री का होना। स्त्री की पीड़ा से आगे उसकी यातना करुणा को मैं नहीं जानता। स्त्री की पीड़ा से आगे उसकी यातना करुणा को मैं नहीं जानता। मैं एक स्त्री होना चाहता हूं। कशीश हक है शब्द नाकाफी। जंगल से उठा लाया था बचपन में जो रंगीन पंख, ना होते तो बन ना पाते। जंगल से उठा लाया था बचपन में जो रंगीन पंख, ना होते तो बन ना पाते मेरी जिंदगी के चित्र। आंखों के सुख के लिए रंगों में सोचता हूं। आंखों के सुख के लिए रंगों में सोचता हूं। उदासी में भूरा और दुखों में स्याह सफेद हो जाता हूं। उदासी में भूरा और दुखों में स्याह सफेद हो जाता हूं। तेरी आवाज को देखा, तेरी तस्वीर बनाई। आवाज को देखा, तेरी आवाज को देखा, तेरी तस्वीर बनाई। ये क्या हुआ, हैरत में हूं। ये क्या हुआ, हैरत में हूं। तुम हूबहू हो, आवाज का वो चेहरा नहीं है। आवाज का वो चेहरा नहीं है। मैं एक चित्र बनाता हूं, उसके लिए रेखाएं खींचता हूं, रंगों के बारे में कल्पना करता हूं, उनके सही योग में भटक जाता हूं। मैं एक चित्र बनाता हूं, उसके लिए रेखाएं खींचता हूं, रंगों के बारे में कल्पना करता हूं, उनके सही योग में भटक जाता हूं। जब लौटता हूं समझाकर खुद को, बनाता हूं मन से, बेमन का चित्र उभरता है। जैसे तुम कविता में आ गए थे वैसे नहीं हो इसमें। सही कहाँ हो तुम, यहां या वहां। सही में कहाँ हो तुम, यहां या वहां। ये सोचते हुए मैं रंगों को तलाश करने निकल पड़ता हूं। ये सोचते हुए मैं रंगों को तलाश करने निकल पड़ता हूं। वो जो छिपा है रंग और शब्दों से परे है। शब्द नाकाफी हैं। रंगों के सामने हम अपने अंधेरों में हैं। रंग नाकाफी हैं। रंगों के सामने हम अपने अंधेरों में हैं। हमारी दो जोड़ी आंखें हैं इस विस्मय लोक में। अबेर लो कुछ रंग, जैसे हैं वैसे ही, या उनका कोई एक मन रूप। हो सके तो हो जाओ एक रंग गायक। जैसे बिस्मिल्लाह खां एक सुर को साधने की इबादत में आजीवन जोगी बन खोजते रहे। एक मौलिक मां वादी और सा संवादी। जैसे बिस्मिल्लाह खां एक सुर को साधने की इबादत में आजीवन जोगी बन खोजते रहे। एक मौलिक मां वादी और सा संवादी। अपनी सांसों के एक हिस्से में रंग सांस हो जाओ। एक ईजल सा ब्रह्मांड की ओर खुल जाओ और किसी एक रंग के राग की सुबह में अहीर भैरव की रूह में डूब जाओ। वहां होगा प्रतीक्षा में उसका रंग प्रकृति से जन्मता। वहां होगा प्रतीक्षा में उसका रंग प्रकृति से जन्मता। वह अपने रूप में विहसता सामने होगा। एक अबोध शिशु की तरह निहारता। पलकों के झपकने से वह रंग चेतना में आने से भटक सकता है। सो चेतना की पलक झपके ना। बस उसी एक रंग क्षण को पकड़ो शिशु रूप में कि ये सब सुबह के समय, सुबह का राग रंग काल है बीतता। बस उसी एक क्षण को पकड़ो शिशु रूप में कि ये सब सुबह के समय,
सुबह का राग रंग काल है बीतता। मेरे पास सिर्फ शब्द हैं, मेरी ताकत होकर भी मेरी सीमा। मेरे पास सिर्फ शब्द हैं, मेरी ताकत होकर भी मेरी सीमा। मेरे मित्र चौंकेंगे या फिर लानत मलामत करेंगे, मैं क्या करूं? एक चित्रकार आता है अपने सृजन के साथ, मैं उसके चित्र में कविता पढ़ता हूं। एक चित्रकार आता है अपने सृजन के साथ, मैं उसके चित्र में कविता पढ़ता हूं। मेरी कविता में कोई चित्र नहीं देखता, मैं हिल जाता हूं। एक संगीतकार, एक शिल्पकार, एक नर्तक और माइम आर्टिस्ट, उनके पास शब्द नाम भर के लिए हैं या नहीं हैं। वे कहीं भी अपनी कला भाषा में हो सकते हैं। मेरी कला भाषा में मैं उनकी तरह नहीं हो पाता। मेरी कला भाषा में मैं उनकी तरह नहीं हो पाता। मुझे आकार और रंग चाहिए, मुझे आंतरिक संगीत की दरकार है, मुझे बोलने वाला मौन जरूरी है। मेरी कविता देह की यति गति और लावण्य मानती है। दूसरे भाषा देशों में अनुवादक के साथ, दूसरे भाषा देशों में अनुवादक के साथ दुभाषीय के बिना मैं कम हो जाता हूँ। मेरे कम होने का स्वीकार भाव मेरे समकालीनों में खोजता फिरता थकता जाता हूँ। मैं अपने सवालों के साथ उनकी फहरिस्त में आने के पहले ही काट दिया जाता हूँ। उन्हें बेमानी लगते हैं ये सवाल, उनकी राह में मैं एक कांटे की तरह उगा लगता हूँ। मैं तुम्हें गिरफ्तार करता हूँ। देखो ये तस्वीर तुम्हारी है ना, देखो ये तस्वीर तुम्हारी है ना। मैं कह रहा हूं तो ये तुम्हारी है, रंगीन नहीं ब्लैक एंड व्हाइट निकलवाई हुई है। देखो ये लाल कुर्ता तुम्हारा है ना। तरह तरह के कुर्ते हमने तुम्हारी वार्डरोब में देखे हैं। देखो ये लाल कुर्ता तुम्हारा है ना। तरह तरह के कुर्ते हमने तुम्हारी वार्डरोब में देखे हैं। और अंगुलियों में ये रोशनाई अभी भी मौजूद है, क्या हम नहीं जानते? तुम लेखक हो और कलम नहीं रखते। तुम लेखक हो और कलम नहीं रखते। तुम बहुत अच्छा लिखते हो, लेकिन तुम्हारे झोले में ना डायरी है, ना लिखा तुम्हारा एक शब्द। कहाँ हैं तुम्हारी लाल कविताएं? तुम्हारी आंखों से तुम बरामद नहीं हो रहे। कहाँ छिपा रखे हैं तुमने अपने गुनाह? तुम्हें लोग अरबल नक्सली कहते हैं। तुम्हें लोग अरबल नक्सली कहते हैं। ना तुम्हारी पीठ पर क्यूबा के उस क्रांतिकारी की फोटो है, क्या नाम है उसका? लो उसका नाम याद आया, चे गुवेरा। वही दाढ़ी और कैप वाला, लेकिन उस जैसा तो कुछ भी नहीं है तुम में। लेकिन उस जैसा तो कुछ भी नहीं है तुम में। अरे मेरा तो माथा ही घूम गया। एक बात बताओ, इतनी सारी शिकायतें हैं तुम्हारे खिलाफ। एक बात बताओ, इतनी सारी शिकायतें हैं तुम्हारे खिलाफ, फिर तुम्हारी आंखों में इस कदर प्यार कहां से आया? अब ये तो अपराध हुआ। अब ये तो अपराध हुआ और सच तक पहुंचने के लिए मैं तुम्हें गिरफ्तार करता हूं। दो ऐसी आंखों की कामना है जो अलग भाव प्रकट करते हुए एक काव्य अर्थ अभिव्यक्त करे। दो ऐसी आंखों की कामना है जो अलग भाव प्रकट करते हुए एक काव्य अर्थ अभिव्यक्त करे। एक में जमाने के दुखों की सच्ची करुणा और दूसरी में अपने पर हंस लेने के साथ लड़ाई का साहस। मेरी समय की कविताओं में दो आंखों का भ्रम है। मेरे समय की कविताओं में दो आंखों का भ्रम है। एक काम करती है, दूसरी भाव शून्य बनी रहती है। त्वचा की सूक्ष्म कोशिकाओं में जो बसा है प्यार,
वह जीवन के उत्स से साथ है। मैं पार करके आया हूं अपने अनगिनत जन्मों को, और ये जो त्वचा ऊपरी है भीतर के उन भावों से जुड़ी हुई है जो सदियों के बदलते समय में भी नहीं बदली। इस जन्म में भी वही है। और जो अति सूक्ष्म संवेदना है, मैं वहीं से जुड़ा हूं जन्म जन्मांतर से, और जो अति सूक्ष्म संवेदना है, मैं वहीं से जुड़ा हूं जन्म जन्मांतर से। मुझे अनुभव करो जैसे कर रही हैं इंद्रियां, जैसे कर रही हैं इंद्रियां। छोटी छोटी सी दो कविताएं हैं। एक का शीर्षक है टुक। ये मीर का शब्द है। टुक इस दुनिया में, टुक जिंदगी है। टुक इस दुनिया में, टुक जिंदगी है। टुक प्यार कर लो, टुक प्यार कर लो। टुक तुम हो, टुक मैं हूं। और एक और है कि मोहब्बत अजीब शय है। मोहब्बत अजीब शय है। हर एक जानबूझकर पानी में घर बसाता है। हर एक जानबूझकर पानी में घर बसाता है। और एक उजड़ी दिल्ली की कविता, संदर्भ तो कोरोना ही समझ सकते हैं। रह गुजर कितनी उदास है, दोस्त अहबाबों को तरसती। कहवा खानों में एक भी जान पहचान का नहीं। कोई ऐसी पनाह नहीं जहां चार लोग मिलजुल लें। गुफ्तगू के बांकपन को तरसती हैं चाय की गुमटियां। गुफ्तगू के बांकपन को तरसती हैं चाय की गुमटियां। पान के ठेलों की सुहबतें कहीं खो गईं। मैं तर्जे सुखन का दीवाना किस कदर खो रहा हूं अपनी जुबान। मैं तर्जे सुखन का दीवाना किस कदर खो रहा हूं अपनी जुबान। थके थके ख्यालों का दौर कितना बेरहम होता जाता है कि तमाम दिन और रात वीरानियों के हवाले है। अब अकेले चाय का वो लुत्फ गुम है। शाम की महफिलों को बर्बाद हुए महीनों बीते, और आबाद अब कुछ भी नहीं। छायाओं और छवियों के भुतहा लोक में लुटी पिटी उम्मीदों का गूंगा बहरा सा होने का आभास डराता है। लगता है इस वक्त को वहशत कहकर पुकारूं। लगता है इस वक्त को वहशत कहकर पुकारूं। पुकारता जाऊं और उजड़ी दिल्ली में सुनते हुए एक दिन सड़कों पर चीखता फिरूं। ऐसा हो जाए अब इसमें कोई हैरत ना होगी। उजड़ी दिल्ली में रह गुजर कितनी उदास है। रह गुजर कितनी उदास है, दोस्त अहबाबों को तरसती। कहवा खानों में एक भी जान पहचान का नहीं। कोई ऐसी पनाह नहीं जहां चार लोग मिलजुल लें। गुफ्तगू के बांकपन को तरसती हैं चाय की गुमटियां। पान के ठेलों की सोहबतें कहीं खो गईं। मैं तर्जे सुखन का दीवाना किस कदर खो रहा हूं अपनी जुबान। थके थके ख्यालों का ये दौर कितना बेरहम होता जाता है कि तमाम दिन और रात वीरानियों के हवाले हैं। अब अकेले चाय का वो लुत्फ गुम है। शाम की महफिलों को बर्बाद हुए महीनों बीते, और आबाद अब कुछ नहीं। छायाओं और छवियों के भुतहा लोक में लुटी पिटी उम्मीदों का गूंगा बहरा सा होने का आभास डराता है। लगता है इस वक्त को वहशत कहकर पुकारूं।
पुकारता जाऊं और उसे उजड़ी दिल्ली में सुनते हुए एक दिन सड़कों पर चीखता फिरूं। ऐसा हो जाए अब इसमें कोई हैरत ना होगी। यह कभी भी हो सकता है। कोई भीतर से कहता है जो पाया था खो रहा है। जो महफिल सुखन था वो इन दिनों सुनसान है। ना कहो अब तो अदब आबाद वैसा ना हो, ना कहो अब तो अदब आबाद वैसा ना हो। सब आभासी सपने में तब्दील हो जाए। वो हंसना खिलखिलाना, वो दिलजोइयाँ, वो मस्तियाँ, वो आवारगियाँ और वो मज़े मज़े की लंतरानियाँ एक ढंग की गाली सुने जैसे ज़माना हुआ। बाहर निकलकर किसी दरख्त के साये में लेटकर नहीं सुना चिड़ियों का कोई गाना, ना बाथरूम में गुनगुनाना हुआ। लगता है जहाँ जिंदगी का मेला है वो हमेशा के लिए उठ गई वो दुकानें जहाँ बैठे बिना सुकून ना था। और वो दही भल्ले पापड़ी और गोलगप्पे वाला जहाँ ना रुकने का कोई कारण ना था और ये सब था कि साथ था। ऐसे तुफैल का मज़ा ही कुछ और था। अब चौतरफ पसरी ना यकीनी है, ना वो ज़मीन है, ना वो अखलाक पुराने, ना ही वो हाथ से बनाए कागज़ हैं। कोई एक कहने वाली रात ही कहीं नहीं है कि मतलब गौर फरमाए। और आज कब डर में कहें रात से माथा जल रहा है, कहीं ये वही तो नहीं। और पहले जिस तरह दौड़ पड़ते थे मिजाज पुरसी के वास्ते, अब 100 बार सोचते हैं, 100 बार मरते हैं। हंसी में रुलाइयाँ और रंज में भीगे हैं पलकों के कोर। इन्हें शिकायत किसी और से नहीं अपने से है कि भीग क्यों जाते हैं उसे याद करते। बरजने के बाद घड़ी दो घड़ी में घेर लेती हैं पुरानी बातें, पुराने एहसासात। उनसे आखिरी मुलाकात की वे लरसती उंगलियां जिन्हें छुआ था, वे होंठ जो कांपते रस में भीग रहे थे और वे आंखें जिनकी भाषा जो इसके पहले पढ़ी ना थी। मैंने तब जो अपने दिल से उमकती त्वचा में अनुभव किया था, हंस मामूल है। तुम आओ तो कैसे आओ, निकलो भी तो किस जुगत। एक कीड़े से शहर कीड़ों का बनता हुआ कबाड़ है और जिंदगी बिन जले राख का ढेर। खुद पर हंसना कि क्या बला आई, खुद पर हंसना कि क्या बला आई, खुद पर रोना कि इस हंसी में रुलाइयाँ सुनाई देती हैं। मैं हूँ लेकिन नहीं हूँ, ये अपनी गुमशुदगी ऐसी कि कहीं शिकायत ना कर पाऊँ। ये अपनी गुमशुदगी ऐसी कि कहीं शिकायत ना कर पाऊँ। दौरे आसमानी के इस बुरे वक्त में मैं खिंचा चला आता हूँ उसी एक दरवाजे पर। दौरे आसमानी के इस बुरे वक्त में मैं खिंचा चला आता हूँ उसी एक दरवाजे पर, और बिन खटखटाए लौट जाता हूँ, और बिन खटखटाए लौट जाता हूँ। ये उसी सीरीज की छोटी छोटी कविताएं हैं। बहुत धीमी सी सुनाई दी है सदा, बहुत धीमी सी सुनाई दी है सदा। देखो देखो कोई हमसे बिछड़ गया पीछे, कोई हमसे बिछड़ गया पीछे। मोड़ जीवन का बिल्कुल भी अनजाना नहीं, मोड़ जीवन का बिल्कुल भी अनजाना नहीं। सुबह भी मरने का सच है, रात को भी मौत है। सुबह भी मरने का सच है, रात को भी मौत है। भूख एक रात है और दिन भी, भूख एक रात है और दिन भी। बच्चों की भूखी रात में कोई सुबह नहीं, बच्चों की भूखी रात में कोई सुबह नहीं।
सुबह होगी ये कौन जानता है? सुबह होगी ये कौन जानता है? जंगल में रात हुई, जंगल में रात हुई, रात की सुबह ना हुई, रात की सुबह ना हुई। शहर से चले तो जंगल में रात हो गई, शहर से चले तो जंगल में रात हो गई। दरख्त की चौकसी में थके हारे बेसुध, दरख्त की चौकसी में थके हारे बेसुध। बचपन की हवा थी हम सो गए, बचपन की हवा थी हम सो गए। जंगल हमारी नींद में था जागा किया, जंगल हमारी नींद में था जागा किया, हम बच गए। जो पूछना है हाल तो मेरे पैरहन से पूछ, जो पूछना है हाल तो मेरे पैरहन से पूछ। मेरी आवाज तो खलाओं में कब की खो गई, मेरी आवाज तो खलाओं में कब की खो गई। ओर छोर पूरी दुनिया को सामने देखो, ओर छोर पूरी दुनिया को सामने देखो। उनकी पीठ है चेहरे नहीं है, उनकी पीठ है चेहरे नहीं है। जो आंखें आंसुओं में तरबतर हैं, जो आंखें आंसुओं में तरबतर हैं, तमाम नदियां उनसे भर गई हैं, तमाम नदियां उनसे भर गई हैं। बेघर हैं बेसाहिबा हैं, बेघर हैं बेसाहिबा हैं। सगा मन उनकी आंखों उनके पांव और पेटों को देखो, सगा मन उनकी आंखों उनके पांव और पेटों को देखो। और उनके भी जो पांव से लेकर सर तक पेट ही पेट है, पेट ही पेट है। हम तो मख्तल के दायरे में हैं, हम तो मख्तल के दायरे में हैं। कब यहाँ कौन मरे कब किसे गवाह करें, कब यहाँ कौन मरे कब किसे गवाह करें। सुनाएगा कौन हमारे बाद हमारी दास्तां, सुनाएगा कौन हमारे बाद हमारी दास्तां। ये ज़माना तो हमारे सामने गूंगा हो चुका, ये ज़माना तो हमारे सामने गूंगा हो चुका। अंतिम है, आज हम जिस पते पर हैं मालूम हो शायद, आज हम जिस पते पर हैं मालूम हो शायद। कहर के बाद तो किस्से कहानियों में होंगे, कहर के बाद तो किस्से कहानियों में होंगे। आंखों के पांव नहीं होते, वे असहाय होती हैं। अपने आप जा नहीं सकती वहां जहां प्रिय अपनी पथराई आंखों के साथ प्रतीक्षारत हैं। मेरी आंखों में धुंधली होने लगी हैं छवियां, आभासीय मंचों पर मौजूद वे जो हैं, उनकी आंखें एक ही मुद्रा में स्थिर हैं। नहीं अभिव्यक्त हो रहा मन का कुछ भी। आंखें कहती है पांवों से निकल चलो उनकी ओर, आंखें कहती हैं पांवों से निकल चलो उनकी ओर। जिनके साथ चले हो कदम से कदम मिलाकर, वे स्पंदनों से भर उठे हैं। वे छटपटाने लगे हैं उन जगहों के लिए जहां छूट गई हैं आंखें, पांव छूट गए हैं। और ये जो हम हैं घरों में, उनके हमरूप हैं इस समय, उनके हमरूप हैं इस समय। और ये जो हम हैं घरों में, उनके हमरूप हैं इस समय। उनकी एक आपात भूमिका में हम उठ गए हैं बंधे बंधाए चक्र से। हम मुख्य द्वार से बाहर हैं, दूर दूर तक कोई साधन नहीं है। पांव विकलता से भरे हैं,
आंखें उनसे अधिक और मन, ओह वह तो साथ है ही नहीं, ओह वह तो साथ है ही नहीं, वह तो कब से उन जगहों में भटक रहा है जहां उम्मीद है उसके होने की, जहां उम्मीद है उसके होने की। कितना मुश्किल है दूर से दुखों को थपथपाना, कितना मुश्किल है दूर से दुखों को थपथपाना, जबकि यह एक ही बेइंतहा हुआ जाए है। कितना मुश्किल है दूर से दुखों को थपथपाना, जबकि यह एक ही बेइंतहा हुआ जाए है। उसका दुख तो शायद बेहद के पार, कहाँ खोजूं उसे इन स्याह रातों में, कोई रास्ता नहीं, कोई रास्ता नहीं। मेरा हाथ उसे हवा में थपथपा रहा है बिन रुके, मेरा हाथ उसे हवा में थपथपा रहा है बिन रुके। मुमकिन है नाउम्मीदी में उसे मेरे होने की उम्मीद हो रही हो शायद, उम्मीद हो रही हो शायद। अब जब निकलूंगा बाहर मैं एक दूसरा हो जाऊंगा, अब जब मैं निकलूंगा बाहर मैं एक दूसरा मैं हो जाऊंगा। मेरे फेफड़ों में भर चुके होंगे भय, असुरक्षा, दुख, गुस्सा, प्रार्थनाएं, दूरियां। मैं फेफड़ों पर एक मास्क लगाकर बाहर निकलूंगा, मैं फेफड़ों पर एक मास्क लगाकर बाहर निकलूंगा। मेरे हाथ में एक छड़ी होगी या डंडा। मैं अपने जीवन के बारे में पहले सोचूंगा, मेरा दिल पहले मेरे लिए धड़केगा। अपनों के कई विस्थापन, आत्मविस्थापन, असहायताएं और उनमें अपनी अनुपस्थितियां सह चुका उन लोगों की मौतों से दूर जो एकदम अजीज थे। मैं रिश्तों की ऊष्मा को दूसरों के लिए भूल जाऊंगा, मैं रिश्तों की ऊष्मा को दूसरों के लिए भूल जाऊंगा। ज़्यादातर लूडो खेलूंगा फ़ोन पर या कुछ और। नई दुनिया के बदल दिए जाने के मेरे असूल, नई दुनिया के बदल दिए जीने के मेरे उसूल, प्यार, भरोसा, निर्भरता, साथ में होने के अर्थ बदल दिए। इटली या स्विट्ज़रलैंड का प्राकृतिक सौंदर्य और दीगर खूबसूरतियों के माने अब वही नहीं रहे। मैं दूर दूर चलते हुए जाऊंगा। मैं इस असमंजस में अपनों से दूर चला जाऊंगा। मेरे भीतर के इस भयावह बदलाव में अपने मरने के बाद सारे इंतज़ाम कर जाऊंगा। मेरे भीतर के इस भयावह बदलाव में अपने मरने के बाद सारे इंतजाम कर जाऊंगा। कर्ज से निकल कर कर्ज उठाऊंगा और पहले फेफड़ों के लिए कोई ऐसी ऑक्सीजन खरीदूंगा जो अदृश्य व्याधियों से लड़ सके, जो नई है और जिनकी कोई वैक्सीन कल्पनातीत है। नई दुनिया में जब रखूंगा पाँव, नई दुनिया में जब रखूंगा पाँव, अरे मैं किस संदेह में, अरे मैं किस संदेह में, मैं सचमुच नई दुनिया में हूँ। मेरे भीतर एक मरा हुआ अनुभव है। मैं जीवित होने के भ्रम में मरने के बारे में सोच रहा हूँ। और ताज्जुब, दुनिया के सबसे बलवान राष्ट्राध्यक्ष मुझसे अधिक डरे हुए हैं। उन्होंने अपने बच्चों और बीवियों से प्यार करना छोड़ दिया है। उनके चेहरों पर भय के मास्क 24/7 लगे हुए हैं। उनको इस तरह देखकर मैं खूब हंसता हूँ। मैं इस नई दुनिया के शोक में हंसता, रोता, ऊब जाता हूँ। माँ नया साल लगने के पहले पंडित लाला राम एंड सन्स जबलपुर वाले के हिंदी कैलेंडर लाने की गुहार लगाने लगती थी। माँ
नया साल लगने के पहले पंडित लालाराम एंड सन जबलपुर वाले के हिंदी कैलेंडर लाने की गुहार लगाने लगती थी। वो पढ़ी लिखी ना थी, उसकी ये जिद बड़ी अजीब थी। कैलेंडर के आते ही वह खिल उठती थी और बिना चूक पहले लगा देती थी डिठोना, और एक एक कर पूरे 12 महीनों को, कि नजर न लगे नए साल को। वह छोड़ गई कई साल पहले, तब से नहीं लगा कैलेंडर को डिठोना। पिछले साल से माँ आ रही है याद रह रह कर, गुजरते लोगों की यादें बढ़ती जा रही हैं। गुजरने का सिलसिला आखिर कहाँ जाकर रुकेगा, आखिर कहाँ जाकर रुकेगा। थोड़ा सा मूड बदलता हूँ। हम अभी इतनी देर भी नहीं हुई कि आसमान ना छू सकें, अभी इतनी देर भी नहीं हुई कि आसमान ना छू सके, कि एक तस्वीर ना बना सके, कि एक दो गाना ना लिख सकें, कि चाय घर में ना बैठ सकें, कि चटोरेपन में जिंदगी ना खोज सकें, कि जो सोचा हो पूरा ना कर सके, कि जो सोचा हो पूरा ना कर सकें। यार, हम कमान से निकला तीर नहीं, हम हैं, हम उम्र के मोहताज नहीं। इसका शीर्षक है ठिकाना। प्रेम है सृष्टि की पहली और अंतिम रचना। प्रेम है सृष्टि की पहली और अंतिम रचना, कबीर का निर्गुण घर। इस पते से सारी सगुण चिट्ठियां लौट लौट आती हैं। इस पते से सारी सगुण चिट्ठियां लौट लौट आती है। मैंने लिखा एक निर्गुण प्रेम पत्र, और कबूतर की चोंच में अदृश्य निकल पड़ा उस रास्ते जहां कबीर का अदृश्य ठिकाना है, जहां कबीर का अदृश्य ठिकाना है। मौसम का गुण। पछुआ अल्लड़ मतवारी गुदगुदाने लगी सुबह शाम, एक सिहरन सी दौड़ने लगी है देह में। धूप जो छुप गई थी शीत के कोहरे में, गुनगुनाती फगुआ छेड़ने लगी है खुले आम। देखो घास पर विराजती ओस को शर्मा के लिपट रही है किरणों से। खेतों में नंगे पांव काम करती गोई के चेहरे पर बसंत पूरी शरारत के मूड में है, और संग साथ सरसों का पीला रोमांस उसे भीतर से पुकार रहा है एक पल रुके बिना। गमलों में खिल उठे हैं मादक रंगों में सुगंध लिए तुम्हारी देह गुलाब। गमलों में खिल उठे हैं मादक रंगों में सुगंध लिए तुम्हारे देह गुलाब। बाहर लगे कहीं आम के पेड़ में झूम रही है बौर, और उसकी गंध ने भर दिया है हवाओं को। एक अंतरंग समय की पुकारों से सुनो भोरों का कलियों को बेतरह चूमना। दोनों हैं दुनिया जहान से पूरी तरह गाफिल। यूं ही तो मौसम का गुण इतना मीठा हुआ कि उसके स्वाद का जादू तारी है जुबान पर। होली आने में अभी तो वक्त है, और ऐसे ही नहीं होते तुम्हारे अधर रक्तिम। होली आने में अभी तो वक्त है, और ऐसे ही तो नहीं उठे तुम्हारे अधर रक्तिम। ताज्जुब तुम अब भी पूछ रही हो कि क्या हो गया आज। मेरे बाल बढ़ गए, लेकिन मैं अपना सिर नहीं कटा सकता। मेरे बाल बढ़ गए, लेकिन मैं अपना सिर नहीं कटा सकता। मेरी मुट्ठियां क्रोध से भर उठी हैं, लेकिन मैं अपने हाथों को काट नहीं सकता। मेरे पांव चाइयों, खून और मवादों से भरे हैं, लेकिन मैं अपने पांव नहीं काट सकता। मेरी आंखों से आज का भारी दुख बह रहा है, लेकिन मैं अपनी आंखें फोड़ नहीं सकता। मेरे दिल में नफरत का बवंडर उठ रहा है, लेकिन मैं इसे मार नहीं सकता। क्या करूं?
मेरे दिल में नफरत का बवंडर उठ रहा है, लेकिन मैं इसे मार नहीं सकता, क्या करूं? इसमें दुश्मन के खिलाफ घृणा से अधिक इस दुनिया के लिए मोहब्बत है, इस दुनिया के लिए मोहब्बत है। एक ये कविता है गिरगिटान, गिरगिट, इसको गिरगिटान कहते हैं। किसी पेड़ की शाखा, कुएं की जगत या किसी चट्टान की छांव में जब कभी कर रहा होता है आराम, देखो उसे कि देखते हो जैसे किसी बच्चे को। उसकी आंखों का शिशु भाव कितना तरल होता है टुकुर टुकुर करते हुए। उसकी आंखों का शिशु भाव कितना तरल होता है टुकुर टुकुर ताकते हुए। लेकिन आप हैं कि आ जाते हैं अपने काले स्वभाव में, आप उस पर पत्थर फेंकते हैं। आपका आनंद उसको रंग बदलते देखने में है। जाने किस मिथक से बदल जाता है आपका भीतर कि जब आपकी हिंसा की चेष्टा दर्द होती है उसकी चेतना में, कि जब आपकी हिंसा की चेष्टा दर्ज होती है उसकी चेतना में, वो अपने को बचाने की गरज से बदलता है रंग, और आप हैं कि उसे मजबूर करते हैं जैसे आप चाहते हो हर बार देखना कोई रंग ड्रामा। शुक्र है कि देखा नहीं उसने रंग बदलना आपका। शुक्र है कि देखा नहीं उसने रंग बदलना आपका। अगर देखा होता तो यकीनन शर्म से आंखें झुका लेता। अगर देखा होता तो यकीनन शर्म से आंखें झुका लेता और शुक्रिया अदा करता ईश्वर का कि उसे नहीं मिली मनुष्य योनि, कि उसे नहीं मिली मनुष्य योनि। इसका शीर्षक है चींटियां। जैसे बनाती हैं सड़कें, पानी को पार करती हैं एकजुट, पहाड़ों पर चढ़ती हैं, युद्ध करती हैं अपनी सेना के साथ, अनधिकार घुसने नहीं देती किसी को अपने इलाकों में। कर सकती हैं चींटियां जैसा कर सकते हैं हम भी। कर सकती हैं चींटियां जैसा कर सकते हैं हम भी। देखो अमरीका घुसा आ रहा है जबरन, देखो अमरीका घुसा आ रहा है जबरन। इसका शीर्षक है मंत्र। श्रमिक होती हैं मधुमक्खियां, फूलों से पराग और मकरंद करती हैं इकट्ठा, अपने टांगों में बनी उस टोकरी में जो दिखती नहीं। श्रमिक होती हैं मधुमक्खियां, फूलों से पराग और मकरंद करती हैं इकट्ठा, अपने टांगों में बनी उस टोकरी में जो दिखती नहीं। मधुमक्खियां तैयार करती हैं शहद और करती हैं रक्षा बाहरी आक्रमण से उसकी। घिरे हुए हैं हम अनेक दुश्मनों से, घिरे हुए हैं हम अनेक दुश्मनों से और रक्षा नहीं कर पाते। हमने मधुमक्खियों से सीखा नहीं यह मंत्र, हमने मधुमक्खियों से सीखा नहीं यह मंत्र। अब कहाँ हैं वे वन, अब कहाँ हैं वे वन जिनमें फल ही फल होते थे, शहद के छत्ते भरपूर, चींटियों की कतारें, कंदमूल और अमलतास की पकी फलियां होती थीं, आम और उनकी गुठलियां, महुए के फूल, ताड़ के पेड़ों से उतरती नीरा। इन्हीं चीजों के आसपास देखा सुना था भालुओं को, इन्हीं के आसपास देखा सुना था भालुओं को बचपन में, और सुने थे उनके रोमांचक किस्से। अब किन वनों में होंगे वे, अब किन वनों में होंगे वे, या कि उन्हें उठा लिया चिड़ियाघरों और मदारियों ने, कहीं मार तो नहीं दिया शिकारियों ने। अगर कहीं हैं तो किस दुनिया में हैं, क्या खाते होंगे वे, किस तरह रहते होंगे खत्म होते वनों में। उनके भोजन में नहीं होगा उनका मूल भोजन, उनके भोजन में नहीं होगा उनका मूल भोजन, उनके भोजन में नहीं होगा उनका मूल भोजन। वे खाते होंगे बाजार का खाना और आंसू बहाते होंगे।
मेरी आंखें ढूंढती है अब उन्हें और भर जाती हैं अव्यक्त दुखों में, और भर जाती है अव्यक्त दुखों में। बचते हुए दौड़ते बचाए सिर अपना, बचते हुए दौड़ते बचाए सिर अपना, और अब फूट पड़ना चाहते हैं अनुभव से बाहर। जुगत सबरी सब निरुपाय एकदम, अलहदा मदराग में बेइंतहा अधैर्य। उद्विग्नता इस कदर की करा उठे पेड़ की कटीली देह तक, छलक पड़ता था जरा सी रगड़ से रक्त, और अब अनथक रगड़ रहे बेकाबू। धाराएं फूट कहीं धरती को भिगोती रोज, निष्फिक्री के आनंद में अभिनंदन इतना कि फूट पड़े श्रृंग बनते अनुपम शिरस्त्राण। निष्फिक्री के आनंद में अभिनंदन इतना कि फूट पड़े श्रृंग बनते अनुपम शिरस्त्राण। अलमस्ती में डूबा मतकाल का मुहूर्त, अलमस्ती में डूबा मतकाल का मुहूर्त। इसका शीर्षक है मधसूर्य। बचते हुए दौड़ते बचाए सिर अपना, और अब फूट पड़ना चाहते हैं अनुभव से बाहर। जुगत सबरी सब निरुपाय एकदम, अलहदा मदराग में बेइंतहा अधैर्य। उद्विग्नता इस कदर की कराह उठे पेड़ की कटीली देह तक, छलक पड़ता था जरा सी रगड़ से रक्त, अब अनथक रगड़ रहे बेकाबू। धाराएं फूट कहीं धरती को भिगोती रोज, निष्फिक्री के आनंद में अभिनंदन इतना कि फूट पड़े श्रृंग बनते अनुपम शिरस्त्राण। अलमस्ती में डूबा मधकाल का मुहूर्त, अलमस्ती में डूबा मतकाल का मुहूर्त। निर्द्वंद घूमते झुंडों में बढ़ रहा बेकाबूपन, और बिखा रहा पत्तों, पत्थरों, पेड़ों और चट्टानों पर रक्ताब। डूबा हूं मैं मधकाल के निनादों में कि मुझ तक आ रही है गंध, कि मुझमें जाग रहा है राग, कि मैं दौड़ रहा हूं अपने से बाहर, कि मुझ में ऊग रहे हैं श्रृंग, कि मुझ में दौड़ रहा है बारह सिंगा। मातृभूमि। अगर कविता में ना आए मेरी मातृभूमि, अगर कविता में ना आए मेरी मातृभूमि, मैं कवि नहीं। मेरी मेज पर टकराते हैं शब्द से शब्द, और एक चिंगारी उठती है। मेरी मेज पर टकराते हैं शब्द से शब्द, और एक चिंगारी उठती है जो फैल जाती है ओर छोर। आग नहीं तो कविता नहीं, आग नहीं तो कविता नहीं। कोई भी मानचित्र बनाओ, हमारी नदी होगी वहां। कोई भी मानचित्र बनाओ, हमारी नदी होगी वहां, और पहाड़ भी वे हमारी पहचान है। जब तक नदी में पानी है और पहाड़ में हरियाली, हमारी पहचान बनी रहेगी। हमारा गांव कोई भूल ना पाएगा, हमारा गांव कोई भूल ना पाएगा। सालों बाद जब कोई जला वतन लौटता है घर, इतना बदल चुका होता है सब कि वह ढूंढ नहीं पाता रास्ता। जिनके वतन में होती है नदी, जिनके वतन में होती है नदी, बिन पूछे, जिनके वतन में होती है नदी, बिन पूछे पहुंचा देती है घर, पहुंचा देती है घर।
मैं पैदा हुआ तो एक पेड़ के नीचे, कोई घर भी ना था आसपास, ना कोई सरकार थी, ना संविधान, ना न्यायपालिका, कोई बताने की स्थिति में ना था कि मेरा घर, मेरा देश कहाँ। मैं इस धरती को छोड़कर भी कहीं नहीं गया, मैं भटक रहा हूं सालों साल से। नहीं बताता कोई कहाँ है मेरी धरती, मेरा घर, मेरा देश। मैं खाना बदोश हूं अपने ही देश में। सबसे बुरे दिनों में हम पैदा हुए, सबसे बुरे दिनों में हम पैदा हुए, सबसे बुरे दिनों में अकाल आया, सबसे बुरे दिनों में भूख से लड़े, सबसे बुरे दिनों में दुष्टों से भिड़े, सबसे बुरे दिनों में कुछ अच्छे दिन थे, सबसे बुरे दिनों में कुछ अच्छे दिन थे। अच्छे कहे जाने वाले इन दिनों में, अच्छे कहे जाने वाले इन दिनों में ये सबसे बुरे दिन हैं, ये सबसे बुरे दिन हैं। इस मिट्टी में खेलकर हम बड़े हुए, इस मिट्टी से माँ ने खदान के लिए गुटके बनाए, इस मिट्टी से घर की भीत उठाई, इस मिट्टी से पुरखों की आकृतियां दीवार पर उकेरी, इस मिट्टी से घर का चूल्हा बनाया, इस मिट्टी से परिंदों के लिए सकूरे बनाए, इस मिट्टी में सूरजमुखी के पौधे लगाए, इस मिट्टी में रबी और खरीफ की फसलें पैदा की, इस मिट्टी से तुलसी को मुरझाने से बचाया, इस मिट्टी की नमी से पानी उगाया, इस मिट्टी को पुरखों ने माथे लगाया। इसे छूकर आज बेतरह रोना आया, इसे छूकर आज बेतरह रोना आया। इस मिट्टी पर मेरा कोई हक नहीं। सरकार का अध्यादेश तो यही कहता है, सरकार का अध्यादेश तो यही कहता है।